अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, आई होप आप लोग खैरियत से होंगे और ताज़ी सर्दी एंजॉय कर रहे होंगे। 2-3 दिन से बहुत ज़्यादा सर्दी हो गई है, तो अपना बहुत ख्याल रखिएगा और लपेट कर रहिएगा। आजकल ये सुनने में और देखने में बहुत ज़्यादा आ रहा है, डेंगू मलेरिया बहुत फैला हुआ है और दूसरा खांसी नज़ला बहुत ज़्यादा हो रहा है। मौसम बदलता है तो होता है अमूमन, लेकिन इस बार तो बहुत ज़्यादा सुनने में आ रहा है कि खांसी प्रोलॉन्ग हो गई है, लौट लौट कर वापस आ रही है। तो मैं आज लेकर आई हूँ खांसी का तोड़। इसके लिए हमें चाहिए अमरूद। अमरूद बहुत सारे मैं लेकर आई, लेकिन अप्रूव अम्मी ने ये किया है। असल में ये अम्मी का टोटका है, अम्मी ने मुझे बताया था, मैं आपको कन्वे कर रही हूँ। किसकी का भला हो जाए, बस दुआओं में बहुत याद रखिएगा और वीडियो एंड तक ज़रूर देखिएगा। इस अमरूद के साथ हम आज क्या करने वाले हैं ये आपको वीडियो एंड तक देखेंगे तो पता चलेगा। और खांसी आपकी, वो जो काली खांसी होती है जो एंटीबायोटिक से भी सही नहीं हो रही और लोग दवाएं खा खा कर थक गए हैं, स्टीम भी ले लिया, नेबुलाइज भी कर लिया, इतने लोगों से मैं सुन रही हूँ हमने सब कुछ कर लिया और अब हम थक चुके हैं, खांसी नहीं जा रही है। तो मैं आज आपके लिए लेकर आई हूँ उस खांसी का तोड़ जो जा नहीं रही है। तो वीडियो एंड तक ज़रूर देखिएगा और मुझे बहुत दुआओं में याद रखिएगा। तो जनाब, ये वाला हो गया था अमरूद अप्रूव। आप ये देख सकते हैं, ये कहीं से येलो हो रहा है, थोड़ा सा पक्का है, थोड़ा सा कच्चा है। अब हम इसके साथ क्या करने जा रहे हैं, चलें चलते हैं। आप ये देख सकते हैं अमरूद को हमने रख दिया है चूल्हे पर और हमने अपनी स्टोव फुल कर दिया है। ठीक है, इस तरह से अमरूद को पूरा ब्लैक कर लेना है, पकाकर जलाना है इसको बाकायदा, और इसको पूरा जलाकर ऐसे राख बना लेनी है, इसकी बिल्कुल काला कर देना है इसको। अम्मी ने बताया कि ये करके देखो, इंशाल्लाह ताला खांसी सही हो जाएगी। तो बस मैंने कहा चलो ट्राई कर लेते हैं, क्योंकि अम्मी ने ये किया और माशाल्लाह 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 उनकी खांसी ख़त्म हो गई अल्हम्दुलिल्लाह। तो बस इस तरह से इसको पील करना है, थोड़ी सी मुश्किल हो रही है लेकिन हो जाएगा। ये पूरा ये पील करना है इस तरह से। चलें जी, आप देख सकते हैं इसको पील कर लिया है, वॉश कर लिया। थोड़ा सा ये अभी भी गर्म है। अब हमने क्या करना है, इसको कट करना है। गर्म है, इसमें से स्टीम निकल रही है अभी भी। अब हमें, हाँ बहुत ज़्यादा स्टीम निकल रही है। अब हमें ये करना है कि हमें इसको इस तरह से कट कर लिया और इसका ये जो ये पल्प निकल रहा है ना, ये बीज वाला पूरा बमा बीज, इसे हम जल्दी से खा लेंगे। आप ये देख सकते हैं इसमें से धुएं निकल रहे हैं। तो इसको गरम गरम खाना है। टोटका सिर्फ ये है कि इसको गरम गरम खाना है। अगर आप और जल्दी करना चाहते हैं तो इसमें थोड़ी सी काली मिर्ची डाल लें। और आप ये देख सकते हैं इस तरह से इसमें से धुएं निकल रहे हैं और इसकी इस तरह से ये बॉयल हो गया अंदर से ऑलमोस्ट। बस इसको गरम गरम खाना है, बेरेबल हो, इतना ज़्यादा बिल्कुल ठंडा भी नहीं करना है, लेकिन इसको गरम गरम खाना है। तो ज़रूर इस टोटके को ट्राई करिएगा और मुझे दुआओं में बहुत याद रखिएगा, फीडबैक दीजिएगा। अगर फ़ायदा हुआ तो बहुत दुआएं दीजिएगा और अगर फ़ायदा नहीं हुआ तो पार्ट 2 ज़रूर देखिएगा, उससे इंशाल्लाह ज़रूर फ़ायदा हो जाएगा। जब तक के लिए नेक्स्ट वीडियो के लिए बहुत ख्याल रखिएगा अपना, बहुत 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 ज़्यादा ख्याल रखिएगा। ढक ओढ़ कर रहिएगा और एंजॉय विंटर्स। अल्लाह हाफिज़।